दुनिया भर की मजेदार वीडियोस देखने के लिए रेडी हो जाओ। इस आदमी के पास टैलेंट की कोई कमी नहीं है, वरना घास को काटकर भी कोई इस तरह से आर्ट बना सकता है क्या? मैंने तो कभी नहीं सोचा था। इसे कहते हैं हैवी ड्राइवर। इतनी लोड भरकर ट्रैक्टर को चलाना किसी नॉर्मल ड्राइवर के बस की बात नहीं है। अगर एक ऐसा पक्षी मुझे भी मिल जाए तो फिर अमीर होने से कोई नहीं रोक सकता। बैठे बैठे अमीर बन जाऊंगा मैं तो। पता नहीं इस ट्रक से क्या निकल रहा है, मुझे तो चिकनी मिट्टी जैसा कुछ लग रहा है। आपको क्या लगता है कॉमेंट्स में बताओ। वैसे कुछ भी हो, ये वीडियो बाकी काफी सेटिस्फाइंग है। धानों को गाड़ने के लिए अक्सर इंसानों का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन अब इस मशीन की मदद से भी ये काम किया जा सकता है। कैसे? यहाँ देख लो। नेपाल में कुछ इस तरह से एक पहाड़ से दूसरे पहाड़ की ओर कार को पहुँचाने के लिए पुलिंग सिस्टम का इस्तेमाल किया जाता है।